तो दोस्तों ये रेस है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में और यहाँ पे रेस चालू हो चुका है। देखते हैं हमारी कौन सी कंट्री इस गेम को जीत पाती है। और इंडिया वाले फटाफट वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो जिससे कि हमारे इंडिया जीत जाए। और पाकिस्तान वाले फटाफट कमेंट करो जिससे कि पाकिस्तान भी जीत जाए। और अदर कंट्रीज हो तो अपने कंट्री का नाम कमेंट करो जिससे कि मैं अगला गेम वही कंट्री के साथ खेल सकूं। और दोस्तों यहाँ पे तो पाकिस्तान बहुत ही तेजी के साथ इंडिया को पीछे छोड़ दे रहा है। लगता है इंडिया वाले ने वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया, तो फटाफट यार आप लोग वीडियो को लाइक कर दो जिससे कि हमारे इंडिया इस गेम को जीत जाए। और दोस्तों पाकिस्तान तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है बल्कि बहुत ही तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है। लगता है पाकिस्तान वाले ने भर भर कर कमेंट किया है। तो गाइज इंडिया वाले भी फटाफट लाइक कर दो यार। और गाइज हमारा भी इंडिया पाकिस्तान को पीछे छोड़ दिया है। लगता है कि आज हमारा इंडिया जीत ही जाएगा। तो गाइज यहाँ पे इंडिया जीतने वाला और गाइज यहाँ पर इंडिया इस मैच को जीत चुका है।